अब समझ में आया कि शादी से पहले मम्मी क्यों पूरे दिन पीछे पड़ी रहती थी कि बेटा खाना खा लो, बेटा खाना खा लो। लेकिन हम ये कह के मम्मी को परेशान करते थे कि मम्मी अभी मन नहीं है, अभी भूख नहीं है। क्योंकि मम्मी को पता था कि लाडो रानी शादी के बाद मन तो होगा, लेकिन मेरी तरह खाने की थाली लेके पीछे पीछे भागने वाला नहीं। क्योंकि शादी के बाद खाने की आवाजें तो आएंगी, लेकिन बस ये कि खाना बन गया, खाना दे दो। कोई ये नहीं पूछेगा कि खाना खा लो, खाना ले लो।